क्या प्रॉब्लम है आपको? मेरा प्रॉब्लम ये है कि मुझे सर्वाइकल पेन था कुछ महीने पहले तक। मैं पूरे बेड में थी और फिर डॉक्टर्स की मेडिसिन से थोड़ा फिजियोथेरेपी करके मैं ठीक हुई हूँ, लेकिन वो कम्प्लीटली मेरा ठीक नहीं हुआ है। मेरा मतलब जो मूवमेंट्स है वो फ्रीली नहीं हुआ है। और देन अभी नया प्रॉब्लम है कि लेफ़्ट साइड में मेरा ये साइटिका प्रॉब्लम, पूरे पैर का नस जो है वो भी खिंचता है, कमर में दर्द होता है। तो फिर मैंने वीडियोस तुम्हारे देखे डिजिटल जो यूट्यूब में शेयर किए हैं, तो मैंने देखा ये तो हमारा ही स्टूडेंट है। तो तुम कब मतलब कीरोप्रैक्टर बन गए मुझे पता भी नहीं चला। तो खैर मुझे सुनकर और जानकर बहुत खुशी हुई, तो इसलिए मैंने तुम्हें कांटेक्ट किया। और जब इतने मतलब पेशेंट्स को तुमने ठीक किया है तो मुझे उम्मीद ये है कि मुझे और मेरी फ्रेंड को भी तुम ठीक कर दोगे। थैंक यू। मैं पूरी कोशिश करूँगा। हाँ, थैंक यू। तो स्टार्ट करते हैं। इस साइड पेन आता है? हाँ हाँ, इस हाथ में मेरा ओके, हुआ था। ओके। ये उंगली में फिर भी मेरा अभी भी थोड़ा सा नमनेस होता है कभी कभी। होता है ना? कभी कभी। योगा वगैरह करती है? हाँ, करती हूँ, अभी बीच में थोड़ा थोड़ा गैप हो जाता है। ठीक है। बॉडी रिलैक्स, लंबा सांस लेंगे। लंबा सांस लेंगी, छोड़ेंगी। स्टिफनेस तो है थोड़ा। T1 T2 यह भी प्रॉब्लम है। एडजस्टमेंट। ये डिस्क हल्का स्लिप है। हाँ, थोड़ी ही है। इसकी वजह से मेरे लेफ्ट साइड पैर में कमर में बहुत दर्द होता है। लंबा सांस लेंगी, छोड़ेंगी, सांस लेंगी, छोड़ेंगी, सांस लेंगी, छोड़ेंगी, सांस लेंगी। लंबा सांस छोड़िए। सिंगल क्रैक कैसा भी? दो क्रैक। काफी स्टिफ है हड्डी। क्या हो रही है? ठेलिए, आप ठेलिए। ধৰাচোন এইটো সেইফালেদি দুটাই এলব এনেকৈ ধৰাচোন, শ্বল্ডাৰবিলাক।
और मतलब कभी भी कर सकते हैं क्या? ना कोई ड्यूरेशन होता है? नहीं, ड्यूरेशन ज़्यादा गैप नहीं करना, बस ज़्यादा गैप नहीं, फिर ज़्यादा गैप करने से प्रॉब्लम होगा। फिर हड्डी वैसे अभी जो शेप में लाया, खींच के भी शेप में लाया, फिर ज़्यादा 1 महीना छोड़ दूंगा तो फिर वैसे ही हो जाएगा। ओके। ढीला ढीला ढीला, रिलैक्स, बॉडी लूज। पहले ही कटाक हो गया। आ इधर आइए, मैं हाथ को क्या करूं? लॉक कीजिए, मैंने इसे लॉक किया। यस यस, एल्बो डाउन, छोड़िए। ये क्या किया? कड़क कड़क हुआ। डिकम्प्रेशन। कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, हल्का लग रहा है एकदम। अभी मेरे दर्द को है यहाँ- अभी? यहाँ दर्द नहीं फील हो रहा है अभी। नहीं फील हो रहा है? नहीं, यहाँ भी मेरे को तकरीबन थोड़ा बेटर ही लग रहा है। थोड़ा रिलैक्स सा स्टीफनेस यहाँ पर है, हो जाएगा धीरे वो। धीरे ठीक हो जाएगा। एक्चुअली ये देखिए, हाथ ऐसे कीजिए, ये देखिए कितना फैट्स लटका हुआ है। ये जब कमेगा और ज्यादा था, अभी कम है फिर भी। और कम जाएगा, और कम जाएगा। सो आज का ट्रीटमेंट यही समाप्त होता है, Okay. ठीक है। एंड आने वाले कुछ दिन के अंदर बहुत ही फास्ट आपका नेक्स्ट सेटिंग होगा। और उम्मीद करता हूँ कि अच्छा लगा। तो कुछ फीडबैक देना चाहेंगी? मैं फीडबैक क्या दूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा कि मतलब पंकज की वजह से मेरा बॉडी जो स्टिफनेस था वो बहुत हद तक मतलब कम हो गया है। और मेरा स्टूडेंट है, मैं कल स्कूल जाऊंगी तो मैं उसके बारे में बहुत अच्छी तरह से और अच्छे से एक्सप्लेन टीचर्स को करूंगी, क्योंकि हम सब बूढ़े हो रहे हैं, हम सबको शायद अभी इसकी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत अच्छा लगा। पंकज जो है बहुत तरक्की करे ज़िंदगी में, ऐसे भी कम उम्र में उसने बहुत तरक्की की है और मैं चाहती हूँ वैसे ही तरक्की आगे भी करता रहे। थैंक यू थैंक यू वेरी मच।